जय हिंद और गुड मॉर्निंग, क्योंकि आज का पहला वीडियो है इसलिए गुड मॉर्निंग बोल दिया। वैसे तो अभी शाम होने वाला है, 4 बजने वाला है लगभग टाइमिंग। और देखने से आपको लग रहा होगा कि यहाँ पर रात हो चुका है, लेकिन रात नहीं है। देखिए बाहर का मौसम, बरसात का मौसम है, इसीलिए थोड़ा सा रात जैसा फील हो रहा है। ठंडा काफ़ी थोड़ा ज़्यादा है। तो आज वीडियो इसलिए बना रहे हैं कि आज जो है कि ये दोनों भाई में जो है कि टाइपिंग का कंपटीशन लगने वाला है। कौन कितना टाइपिंग मारता है असम राइफल क्लर्क के लिए। तो अब देखिए, अब दिखाते हैं। अब अभी आपको ले चलते हैं लैपटॉप के स्क्रीन पे। ये जो टाइमिंग है 4 मिनट का टाइमिंग है। अब इसको स्टार्ट किया जाएगा। चल भाई स्टार्ट कर। टाइमिंग स्टार्ट हो गया है। आँख तरफ दिखाइए सर। सर का आँख तरफ। खाना खाए हो वो सर कार्ड पे पढ़ते हैं, कार्ड पे। बबलू को लगता है खर्चा देना पड़ेगा। 5 4 3 2 1। देख ले कितना है। देख लिए 34 वर्ड पर मिनट। स्पीड कितना का है? 183। 94 एक्यूरेसी। इसे 94 एक्यूरेसी है। देख लीजिए जो स्पीड यही है। अब इनका थोड़ा दिखा भाई। अब देखिए इनका 34 वर्ड पर मिनट आया है। अब उस भाई का कितना आता है उसके बारे में आप दिखाते हैं। तो देखिए अब इसका जो टाइमिंग है, इसका टाइमिंग क्या आता है। तो चल भाई अब तुम अपना काम स्टार्ट कर। देखिए इसका भी जो है कि 4 मिनट लगा हुआ है टाइमिंग इसका भी 4 मिनट है। अब देखिए इसका कितना टाइमिंग आता है। मारने का स्पीड, मारने का टाइप गलत है। प्रेशर नहीं भाई, उसका 34 वर्ड पर मिनट आया है। अब तुम्हारा 40 तो घुसा नहीं है। बारह 10 8 7 4 2 खत्म। कितना आया 97 भाई? दोनों को मैच टाई हो गया। 97 है। 95 था वनडू का। 94। चलो ठीक है। 34 वर्ड पर मिनट इसका भी है। मैच जो है दोनों तरफ टाई हो गया भाई। एक्यूरेसी से देखो। एक्यूरेसी 94 मंटू का, 97 इसका। जा बबलू लेके आओ। बबलू हार जीत गया। देखिए हमारे बिलर भाई को एक बार देख लीजिए। गलती से जीत के कार रहे। जीता कहाँ? दोनों का सेम है।